भाई चल रहा है तुम्हारा सर? जी सर। नीचे की भी बना लाया हूँ मैंने कहा तो बीच का जी सर। नहीं सर, ये जो जिस पे रखा है ना। अच्छा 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 अंदर ये ना पता हो कि अंदर किस पे रखा है। ये इसको बनाना था ना ब्लॉक को। ब्लॉक में बना ये तेरे को ले लांगे जिन जिन एनका नहीं है सारे बिच ले ला। अच्छा, आपकी ये जो पिछली पिक्चर है सारी डिलीट करना ये वाली? हाँ, ये ट्रांसफर वाली डिलीट कर दे। ये कर दे ये डाल लो ताकि हाँ, जगह बन जाए। ठीक ठीक। क्या पॉलीथीन है हमारे? ये लो आप पकड़ो नहीं, मैं तो उसको पॉलीथीन दूँ। मैं इसको डिलीट कर दूँ। हाँ ठीक। प्लास्टिक मामा का पॉलीथीन ये पकड़ के उसको पकड़ाना है यार। उतर गई सिलिंग लाने आना। छोटी पेशेंट Just protect the all, remove. Okay. And order in the alcohol more cleaning. More cleaning. Yeah, yeah, all Okay. body cleaning. ओके ओके। मोहम्मद खान तार किधर है? शबीर साहब आइसोप्रोपाइल नाल ना इनू साफ करना है। मोहम्मद खान आप भी आइसोप्रोपाइल से वो पड़ा हुआ आइसोप्रोपाइल। ये पीस और ले आओ ना, शबीर को भी दो।
हाँ यही तार के ना इस ऊपर पैनल अच्छी तरह इन्हें साफ करना है, ठीक है, क्लीनिंग करनी किधर गया नदीम उन्होंने भी कहा शीट वीट रखी है इमरजेंसी के लिए? जी सर है हमारे पास, बिल्कुल सर है हमारे पास। एक वो ऊपर वाली है, ऊपर इसके पॉलीथीन भी और शीट भी है, ठीक है, इमरजेंसी में। अशरफ आ गया है इस ऊपर पैनल साफ करना, ठीक है। हाँ देखो ना जेब च है बस, ठीक है। इस ऊपर पाइल की बोतल हो पई है इधर है अशरफ साहब।